रोहित शर्मा चलते मैच के अंदर उनका शोल्डर डिसलोकेट होता है और फिर वो अपने आप खुद से लोकेट कर लेते हैं, ऐसा कैसे? एक्चुअली ये अनॉमली है जिसमें उनके शोल्डर का जो रोटेटर कफ है वीक हो चुका है। ये हैबिचुअल है और ये खतरनाक भी है। हर बार वो निकल रहा है ना, हर बार डैमेज कर रहा है। जब साइना नेहवाल जी का पॉडकास्ट किया था मैंने, सीढ़ियां चढ़ नहीं पाते हैं बिकॉज ऑफ कार्टिलेज इज गॉन इन द नी। कार्टिलेज खत्म हो चुका है पत्ते के, कोई ऑप्शन है? आर्थराइटिस हो चुका है ना, पूरा बॉडी टूट चुका है। प्रॉब्लम क्या है कि इंजरी एथलीट को तब होती है जब उसका एक सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट आने वाला होता है। वो क्या करता है, उस इवेंट के लिए उन्हें पूरी जिंदगी प्रैक्टिस करी होती है, तो वो क्या करेगा, उस इंजरी के साथ खेलेगा। जब इंजरी के साथ खेलेगा, अपना बेस्ट देगा, तो इंजरी वर्स्ट हो जाती है। अब उसको रिकवर करने में उसको सालों लग जाते हैं। पूरा पॉडकास्ट देखने के लिए YouTube पर सर्च करें डॉक्टर हरीश द रिच।